ਵੇਖ ਯਾਰਾ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਸਵੇਰ ਮੰਨਾ ਮੰਨਾ ਬੱਗੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦੇ ਰਾਏਕੋਟ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 9-11 ਦੇ ਨਾਲ ਟਰੈਕਟਰ ਵੀ 9-11 ਟਰੈਕਟਰ ਦੇ ਨਾਲ ਰੂਟਾਵੇਟਰ ਜਿੱਤਿਆ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਮੰਨਾ ਬੱਗੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਜੱਫਾ ਨਹੀਂ ਲਾ ਸਕਿਆ ਪਰ ਪੁਆਇੰਟ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰਮੁਖ ਨੇ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਜੋੜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਮਾਈਕ ਤੇ ਸਾਡੇ ਪਰਮਿੰਦਰ ਰਿੰਕਾ ਜੀ ਉਧਰ ਹਰਵਿੰਦਰ ਮਹਿਮ ਜੀ ਮਹਿਮਾ ਦੀ ਮਾਘੀ ਕਹਿੰਦੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਸਿੱਧੀ ਹਾਸਲ ਕੀਤੀ ਇਸ ਸਾਲ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਕੱਪ ਖੇਡਿਆ ਗਿਆ ਤੇ ਵੱਡਾ ਕੱਟ ਹੋਇਆ ਜਲਾਲ ਜੀ ਤੀਰਥ ਸਿੰਘ ਜੀ ਅਤੇ ਮਨੀਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਸਾਡੇ ਤੀਰਥ ਸਿੰਘ ਜੀ ਔਲਖ ਮਲਕੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਿੱਧੂ ਮਨੀਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਲਾਈਵ ਤੱਕ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਬੱਡੀ ਕੱਪ ਵੀ ਸਿੱਧਾ ਪ੍ਰਸਾਰਣ ਕਬੱਡੀ 365.com ਰਾਹੀਂ ਲਾਈਵ ਤੱਕਦੇ ਆ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕੁਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੀਰਾ ਯੂਐਸਏ ਵੱਲੋਂ ਹਰਪਿੰਦਰ ਜਲਾਲ ਦੇ ਲਈ 500 ਰੁਪਈਆ ਭੇਜਿਆ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕੁਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੀਰਾ ਯੂਐਸਏ ਵੱਲੋਂ ਹਰਪਿੰਦਰ ਜਲਾਲ ਦੇ ਲਈ 500 ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਪਰ ਇੱਧਰ ਜੱਫੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਮੇਰੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀਰਿਓ ਲੱਗਦਾ ਹੋਇਆ ਜੱਫਾ ਹੈ ਇਹ ਹੈ ਗੁਲਜ਼ਾਰੀ ਸੁਨਣਾ ਵਾਲਾ ਮੇਰੇ ਵੀਰਿਓ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਓ ਵੀ ਇੱਧਰ ਕਿੰਨੇ ਜੱਫੇ ਲੱਗੇ ਕੋਚ ਸਾਹਿਬ 7 ਜੱਫੇ ਇੱਧਰ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤੇ ਬਾਊ ਜੀ ਇੱਧਰ ਕਿੰਨੇ ਜੱਫੇ ਲੱਗ ਗਿਆ 5-7-5 ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਜਿਹੜੇ ਜੱਫੇ ਆ ਦੂਜੀ ਵਾਟਰ ਬ੍ਰੇਕ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਜਿਹੜੀ ਖੇਡ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਨਕੋਦਰ 8-7 8-5 ਐਨਰੇ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਨਕੋਦਰ ਤੇ ਡੀਏਵੀ ਕਾਲਜ ਜਲੰਧਰ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਣਾ ਆਖਰੀ ਵਾਟਰ ਬ੍ਰੇਕ ਹੋ ਗਈ ਹੈ 13 ਜੱਫੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਮੈਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਤੱਕ ਲੱਗ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਮਹਿਮਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਪੀ ਜੀ 14 ਜੱਫੇ ਲੱਗੇ ਸੀ 24 ਜੱਫੇ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਨਕੋਦਰ ਦੀ ਟੀਮ ਨੇ ਲਾਏ ਸੀ ਕੁੱਲ 24 ਜੱਫੇ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਮੋਗੇ ਵਾਲਿਓ ਪਿੱਲਰ ਜੀ ਇੱਧਰ ਕਮੇਟੀ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲੈ ਲਓ ਪਲੀਜ਼ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੀ ਬੈਠੇ ਆ ਜਾਓ ਪਲੀਜ਼ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਆਪਾਂ ਆ ਜਾਓ ਇਸ ਤੋਂ ਅਗਲੇ ਮੈਚ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਲਾਗੇ ਨਹੀਂ ਆਈਆਂ ਡੀਏਵੀ ਕਾਲਜ ਜਲੰਧਰ ਵਰਸਿਜ ਐਨਆਰਆਈ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਨਕੋਦਰ ਦੀ ਟੀਮ ਹਾਂਜੀ ਪਿੰਕਾ ਸੇਖੋ ਜੀ ਤੇ ਜਸਪਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹਾਲੈਂਡ ਵੱਲੋਂ ਹਰ ਇੱਕ ਜੱਫੇ ਤੇ ਨਾਨਕਸਰ ਦੀ ਟੀਮ ਨੂੰ 500 ਰੁਪਈਆ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਨਾਨਕਸਰ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਨ ਸਪਾਂਸਰ ਵੀ ਨੇ ਉਧਰ ਕੁਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੀਰਾ ਮਾਸਟਰ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੋਲਾਂ ਦਾ ਮਾਣ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਦੂਜਾ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਦੇਣਾ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਕਬੱਡੀ ਕੱਪ ਦਾ ਬਲਜੀਤ ਪਿੰਦਾ ਓਂਕਾਰ ਮਾਸਟਰ ਟਹਿਲੂ ਜੀ ਤੇ ਮੰਗਾ ਇਹ ਸਾਰੇ ਭਰਾ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਯੂਕੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈ ਤੇ ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਧਾਲੀਵਾਲ ਜਰਮਨ ਤੋਂ ਤੇ ਬੱਬੂ ਮਨੀਲਾ ਹੋਣੀ ਤੀਜਾ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਲਓ ਮਨੀ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਤਲਵਣੀਆਂ ਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਦਾ ਇਹ ਹੈ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਔਲਖਾਂ ਵਾਲਾ ਬਾਊ ਦਾ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਕਜ਼ਨ ਇਸ ਵੇਲੇ ਲਾ ਤਕੜਾ ਜੱਫਾ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਨਾਨਕਸਰ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਪੁਆਇੰਟ ਦਾ ਵਾਧਾ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਡੀਏਵੀ ਕਾਲਜ ਦੀ ਟੀਮ ਅਗਲੇ ਮੈਚ ਦੇ ਲਈ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਜ ਗਈ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਨਕੋਦਰ ਨੇ ਯਾਦ ਕੋਟਲੀ ਵਰਗੇ ਰਾਜੇ ਵਰਗੇ ਖਿਡਾਰੀ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਸੁਪਰ ਸਟਾਰ ਪੈਦਾ ਕੀਤੇ ਆ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡੀਏਵੀ ਕਾਲਜ ਜਲੰਧਰ ਦੀ ਟੀਮ ਨੇ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਬਲਵਿੰਦਰ ਕਾਕਾ ਸੁਖੀ ਲੱਖਣ ਕੇ ਵੱਡੇ ਵਰਗੇ ਨਿੰਦੀ ਬੇਨੜੇ ਵਰਗੇ ਹੋਰ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਥੰਮ ਪੈਦਾ ਕੀਤੇ ਲਓ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਆ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਇਹ ਆ ਮੱਲ ਕਬੱਡੀ ਪਾ ਰਿਹਾ ਜੇ ਸਰੀਰ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤਾੜੀ ਜ਼ਰੂਰ ਮਾਰ ਦਿਓ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਮੱਲ ਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਚੌੜੇ ਮਧਰੇ ਪਿੰਡ ਹੈ ਆਪਣੀ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਂ ਚੱਲਦਾ ਮੱਲ ਦੀ ਖੇਡ ਦਾ ਕੈਨੇਡਾ ਕੱਪ ਵੀ ਖੇਡਿਆ ਵਰਲਡ ਕੱਪ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਆਓ ਸਾਹਮਣੇ ਵੇਖਦਾ ਵੀ ਕਬੱਡੀ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਨੌਜਵਾਨ ਬੜੀ ਤੇਜ਼ੀ ਦੇ ਨਾਲ ਪਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਵਾਪਸ ਗਿਆ ਡੀਏਵੀ ਕਾਲਜ ਜਲੰਧਰ ਦੀ ਟੀਮ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮਨਿੰਦਰ ਸਰਾਮ ਵੀ ਪੁੱਜ ਗਿਆ ਔਰ ਨਾਲ ਹੀ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਐਨਆਰਆਈ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਨਕੋਦਰ ਦੀ ਟੀਮ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇਰੀ ਤੇ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਜ ਜਾਵੇ ਐਨਆਰਆਈ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਨਕੋਦਰ ਅਗਲਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਖੇਡਣ ਦੇ ਲਈ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਜ ਜਾਵੇ ਲਓ ਬੜਾ ਫਸਵਾਂ ਮੁਕਾਬਲਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੇਡਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਆਓ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਜੱਫਾ ਲੱਗ ਚੁੱਕਿਆ ਖੁੱਚ ਪੱਟਣੀ ਤੇ ਬੜੀ ਔਖੀ ਲਾਉਣੀ ਆ ਕਬੱਡੀ ਵਿੱਚ ਢਾਕ ਮਿੱਤਰੋ ਦਾ ਮਿਹਨਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਭ ਲੱਗਦੇ ਆ ਖਾ ਕੇ ਖੁਰਾਕ ਮਿੱਤਰੋ ਇਹ ਆ ਮੰਗਾ ਰੁੜਕੀ ਵਾਲਾ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਪਾਉਣ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਧਰ ਬੱਗੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਦੁੱਲਾ ਹੈ ਤਾਜਾ ਕਾਲੇ ਸਿੰਘਾਂ ਦਾ ਤੇ ਕੁਲਜੀਤਾ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਜ ਖੇਡੋ ਮੇਰੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀਰੋ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿੰਦਰ ਵਰਗੇ ਖਿਡਾਰੀ ਜਿਹੜੇ ਗਿੰਦੇ ਵਰਗੇ ਖਿਡਾਰੀ ਐਨਆਰਆਈ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਨਕੋਦਰ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਤੇ ਇੱਧਰ ਮਨਵਿੰਦਰ ਸਰਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਜੱਗੇ ਵਰਗੇ ਨੌਜਵਾਨ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਤੇ ਬੜਾ ਫਸਵਾਂ ਮੁਕਾਬਲਾ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੇਡਿਆ ਜਾਣਾ ਹੈ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕੰਦੋਲਾ ਕਲਾਂ ਦੇ ਕਬੱਡੀ ਕੱਪ ਦਾ ਹੈ
ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ 10 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਰਹਾਲਾ ਰਣੂਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਸਾਡੇ ਬਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਉਹ ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਸੱਦਾ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਔਰ 27 ਫਰਵਰੀ ਰੁੜਕਾ ਕਲਾਂ ਦੇ ਕਬੱਡੀ ਕੱਪ ਦੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਬੇਰੀਆ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਸੱਦੇ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈ 25 ਫਰਵਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਪੌਦੜਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਗਿੱਲ ਤੇ ਸੁੱਖੀ ਬੇਨਗ ਦੀ ਯਾਦ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਵੱਡਾ ਕੱਪ ਖੇਡਿਆ ਜਾਣਾ ਹੈ ਤੇ ਇੱਧਰ ਕੋਚ ਹਰਵੰਸ ਸਿੰਘ ਜੀ ਫੈਸਲਾ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਵੀ ਪੁਆਇੰਟ ਜਿਹੜਾ ਸਟਾਪਰ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਜਾ ਜੁੜਿਆ ਪੁਆਇੰਟ ਇਸ ਲਈ ਸਟਾਪਰ ਦਾ ਬੱਲੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਸਰੀਮ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਆ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਪੁੱਜ ਗਏ ਹੈ ਚੱਲ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਪਾ ਵੀ ਗੱਭਰੂ ਆ ਕਬੱਡੀ ਇਹ ਤਾਤੂ ਵਾਲੀ ਆ ਕਿੰਦੀ ਮੇਰੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀਰੋ ਇਸ ਲਈ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਬੱਡੀ ਪਾ ਰਿਹਾ ਦਾਦੂ ਵਾਲ ਦਾ ਕਿੰਦੀ ਉਧਰ ਮੰਗੀ ਪੱਗੇ ਪਿੰਡ ਵਾਲਾ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਪਿੱਛੇ ਤਲਵਣੀਆ ਬੂਟਾ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਮੰਨਿਆ ਪਰਮੰਨਿਆ ਖਿਡਾਰੀ ਉਹ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨ ਪੁੱਜ ਗਿਆ ਮੱਖਣ ਸੰਧੂ ਵੀ ਪੁੱਜ ਗਿਆ ਸੱਤੂ ਖੰਡੂਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਵੀ ਪੁੱਜ ਗਿਆ ਤੇ ਵੇਖਦਾ ਵੀ ਜੱਫਾ ਕਿਸ ਨੌਜਵਾਨ ਦਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਕਿੰਦੀ ਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਪਰ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛੁੱਟ ਗਿਆ ਪੁਆਇੰਟ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਧਾਵੀ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਜਾ ਜੁੜਿਆ ਪੁਆਇੰਟ ਕਿੰਦੀ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਜੋੜਦਾ ਹੋਇਆ ਪੁਆਇੰਟ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਨਕੋਦਰ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਜਾ ਜੁੜਿਆ ਬੜਾ ਫਸਮਾ ਮੈਚ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੇਡਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਦੋਨੋਂ ਟੀਮਾਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਤੇ ਵੇਖਦਾ ਵੀ ਫਸਮੀ ਟੱਕਰ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਐਨ ਕਹਿੰਦੇ ਪੰਡਿਤ ਕਬੱਡੀ ਪਾ ਰਿਹਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਜਾਂ ਨਾਨਕਸਰ ਕਬੱਡੀ ਕਲੱਬ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਦੀ ਟੀਮ ਵੱਲੋਂ ਲਓ ਰਿੱਕੀ ਪੱਗਿਆਂ ਵਾਲਾ ਰਿੱਕੀ ਪਹਿਲਾਂ ਗੁੱਟ ਫੜਿਆ ਹੁਣ ਕੈਂਚੀ ਲੱਗ ਗਈ ਵੀ ਹੁਣ ਲੱਗਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਗੱਲ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਜਾਪਦੀ ਹੈ ਪਰ ਹੁਣ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਲੈ ਵੀ ਰਿੱਕੀ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਮਿਹਰ ਕਰੇ ਥੋੜਾ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਮੂੰਹ ਸਪਰੇ ਪੁੱਜਦੀ ਕਰ ਦਿਓ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਖੇਡਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈ ਦੇਖੋ ਸਹਿਨਸ਼ੀਲਤਾ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਜਿਹੜਾ ਇਨਸਾਨ ਜਿਹੜੇ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਹਿਨਸ਼ੀਲਤਾ ਨਾ ਉਹਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੀ ਪਾ ਲਿਆ ਰਿੱਕੀ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਪਲੇਅਰ ਹੈ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਵੀ ਆਪਾਂ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਿਉਂਕਿ ਹਜੇ ਤੇ ਮੁੰਡਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਸੱਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਮੂਡ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਆਫ ਹੋ ਜਾਣਾ ਸੀ ਪਲੀਜ਼ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਸਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਹੋ ਇੱਧਰ ਅਰਸ਼ ਵੀ ਪੁੱਜ ਗਿਆ ਚੋਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸੁਖਮਨ ਦਾ ਵੀਰ ਨੌਜਵਾਨ ਮਹਾਨ ਕਬੱਡੀ ਖਿਡਾਰੀ ਉੱਠ ਨੌਜਵਾਨ ਹੈ ਮੂੰਹ ਸਪਰੇ ਗਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਜਦੀ ਕਰ ਦਿਓ ਜੀ ਮੂੰਹ ਸਪਰੇ ਪਲੀਜ਼ ਮੈਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਬੇਨਤੀ ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਇਹੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰੂੰਗਾ ਵੀ ਕਬੱਡੀ ਹੈ ਨਾ ਜਿਹੜੀ ਵੇਖੋ ਆਪਾਂ ਕਿੱਥੇ ਜੰਮੇ ਪਲੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਕੋਈ ਕਿਤੇ ਜੰਮਿਆ ਕੋਈ ਕਿਤੇ ਜੰਮਿਆ ਪਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਇੱਥੇ ਕਿਹਦੇ ਲਈ ਇਸ ਦਾਇਰੇ ਤੇ ਇੰਨੀ ਸੰਗਤ ਜਿਹੜੀ ਜੁੜੀ ਹੈ ਉਹ ਕਾਹਦੇ ਲਈ ਜੁੜੀ ਹੈ ਉਹ ਕਬੱਡੀ ਲਈ ਜੁੜੀ ਹੈ ਕਬੱਡੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਸਿਖਾਉਂਦੀ ਹੈ ਔਰ ਆਪਾਂ ਕਬੱਡੀ ਦੀਆਂ ਗਰਾਊਂਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਵਧੀਆ ਸੁਨੇਹਾ ਦਈਏ ਨਵੇਂ ਪਲੇਅਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਖੇਡ ਰਹੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਔਰ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਨਮੋਸ਼ੀ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪਵੇ ਲਓ ਮੈਚ ਜਿਹੜਾ ਫੇਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਇਹ ਆ ਤਲਵਣੀਆਂ ਮਨੀ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਕਬੱਡੀ ਪਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਬੈਠੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਠਣਾ ਪੈਣਾ ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਝ ਸਨਮਾਨਜਨ ਦੇਣੇ ਇੱਥੇ ਖੜ ਕੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਪਲੀਜ਼ ਆਪ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਓ ਸਿੱਧੀ ਗੁਰਮੁਖ ਸਿੰਘ ਇਸ ਵੇਲੇ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਬੱਡੀ ਪਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਡੇਰਾ ਪਠਾਣਾ ਦਾ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਗੁਰਮੁਖ ਸਿੰਘ ਹੈ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਦੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਕਹਿੰਦੇ ਦੋ ਗੁਰਮੁਖ ਖੇਡ ਰਹੇ ਹੈ ਇੱਕ ਡੇਰਾ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਡੇਰਾ ਪਠਾਣਾ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਪਾਉਣ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਅੱਜ ਕਹਿੰਦੇ ਬਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਵੱਲੋਂ ਦੁੱਲੇ ਪੱਗਿਆਂ ਵਾਲੇ ਨੂੰ 2 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਸਨਮਾਨ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਹੈ ਬਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਸਰੀ ਵਾਲਿਆਂ ਵੱਲੋਂ ਮੇਰੇ ਵੀਰੇ ਇਹ ਮਾਨ ਸਨਮਾਨ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣਗੇ ਪਰ ਕਬੱਡੀ ਗਰਾਊਂਡ ਅੰਦਰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਨੌਜਵਾਨ ਪਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ ਵਾਪਸ ਜਾਂਦਾ ਹੋਇਆ ਮਠੱਡਿਆਂ ਵਾਲਾ ਹੈ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਦੇ ਲਈ 1 ਲੱਖਾਂ 'ਚ ਪਾਉਣ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਅਗਲੇ ਮੈਚ ਦੀਆਂ ਦੋਨੋਂ ਟੀਮਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੁੱਜ ਚੁੱਕੀਆਂ ਤੇ ਮੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਚੌੜੇ ਮਧਰੇ ਵਾਲਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕਬੱਡੀ ਪਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਪੱਟਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪੱਟ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਡੌਲਿਆਂ ਨੂੰ ਯਾਰੋ ਹੱਥ ਨਾ ਪੈਂਦੇ ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਗੱਭਰੂ ਲੋਕੀ ਉਂਗਲਾ ਕਰ ਕਰ ਪੁੱਛਦੇ ਹੈ ਗੱਜ ਗੱਜ ਚੌੜੀਆਂ ਛਾਤੀਆਂ ਵਾਲੇ ਵਿੱਚ ਮੈਦਾਨੀ ਬੁੱਕਦੇ ਹੈ ਲੋਕੀ ਪੁੱਛਦੇ ਆ ਵੀ ਆਹ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਪਿੰਡ ਕਿਹੜਾ ਤਾਂ ਪਿੰਡ ਕਹਿੰਦੇ ਚੌੜੇ ਮਧਰੇ ਪਿੰਡ ਹੈ ਤੇ ਵੇਖਦਾ ਵੀ ਮੱਲ ਨਾਮ ਹੈ
चार जाफी चढ़ती जी वरेस दे लो मुकाबला सख्त हो चुका है। गुरु नानक कबड्डी क्लब नकोदर की टीम का यह नौजवान मेरे वीर हुण प्रगट सिंह जफा ला पाऊ कि नहीं हो सब प्रगट का पिंड कि परमजीतपुरा पिंड है प्रगट का मेरे वीरों जिते जफे का नजारा आया एक बार ताड़ी गह गट भी मार के दसो देखो कहोजे खिलाड़ी जफा लाया है एन सिरे की खेड और अगली रेड इसलिए खेड मैदान मेरे वीर नौजवान पाने के लिए वाधा होया अगले मैच दोनों टीम तैयार बर तैयार ने वो भी सिरे का मैच होना है डीएवी कॉलेज जलंधर वर्सेज एनआरआई कबड्डी क्लब नकोदर की टीम जी अगले मुकाबले के लिए खेड मैदान बिल्कुल तैयार बर तैयार है। नॉर्थ इंडिया कबड्डी फेडरेशन का कबड्डी कप खेडिया जा रहा है शेड्यूल बड़ा बिजी है किंदी दादू वाली आ कबड्डी पा के पॉइंट लैके वापस गया अपनी टीम के लिए बहुत दादू वाली है। प्रोफेसर गोपाल सिंह जी का फैसला है भी मैच समाप्त है परमिंदर रिंका जी साढ़े दसणगे भी कि टीम इस मैच की जेतू टीम रही है। बड़ी मेहरबानी रिंका जी इधर आ जाओ जी इधर ग्राउंड आ जाओ आप इतों ही ना देने आ गया जी आ गया। चलते हुए मैच का स्कोर नानकसर कबड्डी क्लब गुरदासपुर के पॉइंट ने 23 और गुरु नानक कबड्डी क्लब नकोदर की टीम के पॉइंट ने 35.5। यह मैच के गुरु नानक कबड्डी क्लब नकोदर की टीम जेतू रही है। कुलवीर सिंह जी की रहा उन्होंने वालों इन्ह बोलों का माण किया जा रहा है बहुत बहुत धन्यवाद है। गुरदासपुर की टीम के लिए एक सौ का जो मान सम्मान मेरे को पुजा हुआ है ये अपने जोड़े माया के गफे है कबड्डी खिलाड़ी मेरे तो प्राप्त कर लैन बड़ी मेहरबानी होगी। साढ़े बहुत ही सत्कारयोग अजैब सिंह जी गर्जा प्रबंधक कमेटी को 11,000 रुपया दे रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाद सरदार अजैब सिंह जी गर्जा तो जेडे मेरे वीर मोटरसाइकिल के सामने खड़े है प्लीज एक साइड से हो जाओ नाले सरदार अजैब सिंह जी गर्जा 1,000 रुपया साढ़े चार ही कमेंटेटर के लिए भेजते रविंदर जलाल जी हरविंदर मेहम जी मिंटा मौत साहब से मेरे वास्ते 1,000 जाने के 250 रुपया भेजते हैं बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। गुरदीप सिंह जी चीमा कैलगरी तो वह भी पहुंचे हुए हैं अजैब सिंह जी गर्जा के नाल उन्होंने भी बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं गुरदीप सिंह जी चीमा। हेलो बाजी यह खाली कर दियो प्लीज बार बार प्रबंधक कमेटी कह रही है मेरा कोई कसूर नहीं मेरे कोई गुस्सा नहीं प्रबंधक कमेटी के मैंबर तुहाडे सामने खड़े हो बार बार कहते भी मोटरसाइकिल फ्री कर दियो ते तुसीं भी प्लीज अपनी अपनी जगह मल्लो उधर साढ़े सरदार संतोख सिंह जी उपल बीर पिंड वाले पहुंचे है शहीद बाबा दीप सिंह कबड्डी क्लब एडमिंटन के ऑर्गेनाइजर कश्मीर सिंह जी लंबड़दार धन्यवाद करते हैं बलबीर सिंह जी भीरी भाजी सराला रणुआ तो पहुंचे अपने अपने कपां दे लई सद्दा पत्र भेजते हैं बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ जी हरविंदर मैं मैनू बेनती है बई हरविंदर मेम जी नूं बेनती है भी माइक ते आ जावे परमिंदर रिंका जी अगली गल इस माइक तो करेंगे परमिंदर रिंका जी
बहुत ही शानदार मुकाबला है भाई। एक बार ताड़िया मार दो मेरे दर्शक भीरियो इस नौजवान के लिए। ये है बलवीर सिंह दुल्ला बगे पिंड का, जिस नौजवान ने थोड़े समय के कहते भी धुम्मा पा दिया पूरे वर्ल्ड के। यह है बगे पिंड का दुल्ला, कहते भी बेहतरीन अंक जोड़ के अपनी टीम के लिए इस वेले खेड मैदान के। आ मुंडा कहते भी रंधावा मसंदा की धरती का जगा नाम है। 2010 के पहली बार ब्रम्पटन पंजाबी स्पोर्ट्स क्लब के लिए खेडिया। सेवा सिंह रंधावे का पेंडू है, सतनाम सराय का पेंडू है। ढिलो साहब वेखते हैं भी एक पासे किंदा है ते आ नौजवान सब ही है खानपुर ढड्डे पिंड का मुंडा। कहते भाई बड़े पिंडिये पाले दे इंग्लैंड के खेडिया, पर हुण देखो एक जोर नाल डकण का जतन हंधिया के कोल कि जे छाती दम हो भी लोकी तां पुछदे सरनामा हरजीत बराड़ जहे बिरले पुत जम दिया मामा। ओके सर जी लाओ खेड मैदान दे विच मक्खन सिंह मक्खी कलां दा कहिंदे वे संधू परिवार दा नौजवान, पर उधर सिख सरदार के बिच हजारा दिस पैंदा कल्ला सरदार खड़ा ऐन कहिंदे वे अड्डी चोटी दा जोर लगदा होया ओ हत्थां दे विचों निकलदा होया मक्खी एक नंबर दा वादा कर गया एनर एक वड्डी क्लब नकोदर दे वास्ते। बहुत ही सोहनी खेड इस वेले, बहुत तगड़ा मैच चलदा होया दोनों टीमां दे विचकार। नाली धन्नवाद करते हैं सारी प्रबंधक कमेटी का। लो इधर डीएवी कॉलेज जलंधर वालों प्रोफेसर गोपाल सिंह जी ने तैयार किए हुए एक खिडारी खेड मैदान के इस वेले पैंदी हुई कबड्डी। लो फिर यह साबी खानपुर ढड्डे वाला नहीं कामयाब हुआ तो मनवीर सिंह खोजेवाल पिंड एक नंबर का वादा करता हुआ अपनी टीम के लिए। राजा नाम है गभरू का, दानेवाल की धरती इस वेले तिलिया कबड्डी पाउण दे लई ते चार खिडारी उधरले पासे हुण किहड़ा डकूगा। एक पासे कहिंदे वे रिंकू है पतड़ कलां दा, नाल ही कंतू पतड़ कलां वाला। हुण देखदे वे चार जाफियां दे विचों लाओ रिंकू ने कोशिश कीती है। पहाड़ वर्गा कद उच्चा लम्मा कद नौजवान दा, पर लाओ सामने राजा दाने वालिया बहुत ही शानदार नंबर दा वादा करदा हुआ अपनी टीम दे लई। चल वे नौजवाना पा कबड्डी खेड मैदान दे विच। अज दर्शक वीर तक दे भी दुनिया के टॉप के खिडारी पुजे हुए है, दुनिया के बेहतरीन खिडारी पुजे हुए है। अड्डी चोटी का जोर लगा हुआ एक पासे गिंदा, नाल ही कहिंदे वे तलवण की धरती का बूटा कि दुनिया के बल्ले बल्ले कराई हुई है। लाओ यह है बूटा तलवणिया डेनियल तूफान नूं डकिया पिट दे आवाज उड़ान भरदा। लाओ हिक जोर दे नाल ऐन लग नूं पाया हुआ लपेटा हंदे दूर किए हुए है। समा जिहड़ा बीत रहा घड़ी दियां सुइयां इस वेले टिक टिक कर दियां हुईयां ते आ देखो सामने नंबर तलवणिया बूटा अपनी टीम दे लई जोड़दा हुआ। एक बारी ताड़ियां मार दिओ पंजाबी वीरियो, परल वर्ल्ड कप का पहला जेतू खिडारी यह है कलजीता मलसिया पिंड का। इस वेले खेड मैदान के बढ़िया हुआ कबड्डी पाउण दे लई। कदे लित्रां दे विच सफारी मिलती है, कदे बुलेट मोटरसाइकिल दे नाल मान हुंदा, कदे टोरंटो दे वर्ल्ड कप दा उत्तम धावी बनदा, कदे दुबई दे विच ए वड्डे वड्डे कबड्डी कप खेडदा। लाओ फड़िया गुट कंतू पतले कलां वाला, आओ कलजीता भज तुरिया सोहणे कंतू नाल पंगा पा के सिंघ फस गए कुंडियां दी मित्रा बह जा गोडी ला के। पॉइंट इस वेले एनआर कबड्डी क्लब नकोदर दे हिस्से जुड़दा हुआ एक नंबर का वादा हो गया नकोदर की टीम के लिए। बहुत ही शानदार मैच इस वेले दो टीमों के विचकार चलता हुआ। लो खेड मैदान के मनिंदर सराह की धरती मेरे वीरियो आनंदपुर साहब का एरिया ते बहुत सोहनी खेड नौजवान की हल्का जिहा टच करके एक नंबर का वादा कर दिता इस वेले खेड मैदान के डीएवी कॉलेज जलंधर की टीम दे लई। चल वे गभरू पा कबड्डी कि खेड कबड्डी फुरती दी कम भिड़ना झोटे का जीदारी की कुश्ती पक्का साध लगोटे का। उधर साढ़े निकू भाजी लंबड़दार 7 अते 8 फरवरी जी अकलपुर का वड्डा कबड्डी कप जिते 1,25,000 पहला इनाम ते 1,00,000 रुपया दूसरा इनाम होगा प्यार भरे सदे पत्र है। इधर 9 अते 10 फरवरी सरहाला रणुआ, फिर 11 फरवरी ढंडोवाल, 12 फरवरी कहिंदे वे बड़े पिंड वड्डा खेड मेला, 13 फरवरी फलावर की धरती कले दे विच वड्डा खेड मेला खुबेगा, 18 फरवरी नकोदर दे विच कबड्डी कप, 20 फरवरी कहिंदे वे मुठड्डियां दा कबड्डी कप। प्यार भरे सदे पत्र ने आपां धन्नवाद करदे हां। खेड मैदान दे नाल जुड़दे हां मोनू नाम है गभरू दा, उदोवाल दी धरती कहिंदे वे थोड़े समय दे विच मुंडा स्टार बन गया, दुनिया दे बेहतरीन धावियां दे विच नाम है गभरू दा। लाओ सामने वधिया हुआ कबड्डी पाउण दे लई।
चार जाफियां दे विचों लो सामने वाह नहीं हो रही सैगबरू दियां कोशिश बेहतरीन पर कामयाबी नहीं प्राप्त कर सकिया पॉइंट इस बेले ये मोनू उदोवाल की धरती का अपने खाते दे विच एक नंबर का वादा करता हुआ चल बई नौजवान मनवीर सिंह खोजेवाल लाओ सामने वधिया कबड्डी पाउण दे लई जग्गा दियोल खोजेवाल या प्रसिद्ध खेड प्रमोटर है कदे पेंके सेखों की गल कदे कहिंदे वे जसपाल सिंह जी हॉलैंड वड्डे माण करदे ने ते लाओ आ खोजेवाल की धरती का मनवीर वधिया हुआ आया गिंदा मेरे वीरियो जिथों का मंगी जिथों का दुला जिथों का पहला रिक्की खेडिया उसे पिंड का भूरा भी तगड़ा खेडदा ते उसे पिंड का मन्ना वह नाढ गेरां का जेतू है ते आया गिंदा मेरे वीरियो खरा वह जाफी जिन्हों तकनीक हैगी कुछ पुट के लत्ती पैन दी जी कई जाफी जुड़त रखते ने जफा ला के उते बहन दी जी पॉइंट इस वेले इन एक कबड्डी क्लब नकोदर के हिस्से जुड़ता हुआ अगली कबड्डी मैं वेखदा खेड मैदान दे विच इह है ताजा काले संघे पिंड दा लाओ सामने खेड मैदान ताजा इस वेले पाँदा हुआ कबड्डी नहीं हो रही सैगबरू दी कदी सजे कदी खबे आ निकलता हुआ हथा दे विचों के बे मैं उड जा कबूतर बन के तेरे हथ नहीं आना के बे मैं उड जा कबूतर बन के अज कंदोलियां दा कबड्डी कप ये भागा वाला नगर है कहिंदे वे मलसियां वाला कलजीता सट लगन तो बाद अज सीजन का पहला मैच खेड रहा सट लगन तो बाद देखो किन्ना तगड़ा मुकाबला खेड मैदान दे विच हो रहा ते उधर आओ वेखो सामने 440 वोल्ट दे करंट नाल चिंबड़िया हुआ नौजवान हंदे दूर करता हुआ खेड मैदान दे विच मालवा कबड्डी क्लब समराला वर्से बाबा महेंद्र सिंह कबड्डी क्लब लित्रा दोनों टीमों बेनती है वे खेड मैदान के रिपोर्ट कर जाना वारले दर के कोल पुजन बाबा महेंद्र सिंह कबड्डी क्लब लित्रा वर्से मालवा कबड्डी क्लब समराला ये टीम जिहड़ियां खेड मैदान के रिपोर्ट कर जाए बहुत बहुत धन्यवाद ते लो इधरले पासे देखते हुए मनिंदर आओ सराह वाला अगली पाउंदा हुआ कबड्डी कदे इंग्लैंड शहीद ऊधम सिंह कबड्डी क्लब कमेंटरी के लिए खेडदा कदे कहिंदे वी इह मुंडा वैनकूवर दे विच सरदार बलजीत सिंह जी गिल पौधरिया वाले दे लई खेडदा ज्ञान बिनग सनी सहूता जी दे लई खेडदा है लो वेखो सोहनी खेड एक नंबर का होर वाधा करता हुआ खेड मैदान दे विच वाटर ब्रेक इस चलते हुए मैच की हो चुकी है अगला मैच लित्रा आते दूसरे पासे टीम जिहड़ी है वह मालवा कबड्डी क्लब समराले की मैं बेनती करता भी वह जल्दी तो जल्दी रिपोर्ट कर दें एक बारी फिर आप धन्यवाद करते हैं उधर पिंडा भाजी जूके वड्डा माण करते ने बोलों का नाल ही मैं धन्यवाद करदा अजैब सिंह जी गर्जा उधर संतोख सिंह जी उपड़ सुरजीत सिंह जी कंग टरंटो तो पंपा वाले भी पुजे हुए हैं सो सारे वीरां दा जिथे धन्यवाद करते हैं मानी मुठड्डा जी शीरा मुठड्डा जी प्रसिद्ध खेड प्रमोटर वह भी वड्डा नाम आपां उन्हां दा भी बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं बलजीत सिंह जी जूके पिंडा भाजी जूके कुलवीर सिंह जी कीरा यूएसए नाले टैलो मास्टर जी जूके मंगा जूके साडे वीर अंकार सिंह जी उन्हां दा भी आपां बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं वह भी वड्डा माण करते हैं खेड मैदान दे विच लाओ मक्खन मक्खी की पाई हुई कबड्डी इस वेले वाह पुठी पाउण दा यतन किया पर कामयाबी नहीं प्राप्त कर सकिया पॉइंट इस वेले यह मक्खन मक्खी के हिस्से जुड़ता हुआ चल बई जगा सिया पा कबड्डी रंधावा मसंदा पिंड है मुंडे का लाओ हल्की जी कली ला ली है भी ता कि टच हो जाए भुलेखा ना पै जाए लाओ सामने कली ला के वध्या हुआ अगे नूं एक पासे गिंदा नाल कहिंदे वे दूजी कनी ते बूटा तलवणियां साबी अते शुरली हुण देखांगे किहड़ा नौजवान दो हत्थ करदा दो नंबर तो साबी ने कोशिश कीती है बगला भरियां होईयां उड़दी हुई मां मिट्टी दी धूण के मिट्टी तेरे कदमां दी मैं चुक मत्थे नूं लावां जी करदा तेनूं कौड़ी खेड़दे नूं देखण ग्राउंड विच जावां इधर अगली कबड्डी नकोदर दी टीम दे वल्लों ए यार राजा मेरे वीरो दानेवाल दी धरती लाओ देखो सामने गुंदवा शरीर मुंडे दा कि गुंदया शरीर पूरी सिफत करा हाथ ला के जाफी नूं फड़ाउंदा नहीं उबा
हीरो है कबड्डी का, कबड्डी एदी मां के गुंदिया शरीर पूरी सिफत करा। अज बेस्ट रेडर मोटरसाइकिल का हकदार बनेगा, बेस्ट याफी मोटरसाइकिल का हकदार बनेगा, कौन भागा वाला खिलाड़ी होगा समय की उड़ीक की जाएगी। एक मिनट भी जी, जिथे एन आर आई वीर का वाला योगदान इस कबड्डी कप के वास्ते है, उत्थे शमशान घाट का जो काम चल रहा है वो वास्ते भी वड्डे योगदान ने एन आर आई वीर के बारों विदेशों जो वड्डी माया आई है उन्होंने भी बहुत बहुत धन्यवाद है। सरदार बलजीत सिंह सरों सरदार बलिहार सिंह उन्होंने वालों 1000 पाउंड उचेचे तौर पर पुजे है, धन्यवाद है। मंगा सिंह उन्होंने वालों भी 1000 पाउंड पुजे है। सरदार बखतावर सिंह जी दयाल उन्होंने वालों भी 1000 पाउंड पुजे है। सरदार भुपिंदर सिंह जी पिंदा उन्होंने वालों भी 1000 UK वाले वालों पुजा 1000 पाउंड। सरदार पवित्र सिंह सानो सरदार निर्मल सिंह जी डोगरा उन्होंने वालों भी 1000 पाउंड की वड्डी माया आई है। सो बहुत बहुत धन्यवाद इन्होंने वीरां दा। सरदार अवतार सिंह सानो सरदार भजन सिंह उन्होंने वालों भी 1000 पाउंड उचेचे तौर पर पुजे है। सरदार रेशम सिंह सानो सरदार मोहन सिंह जी उन्होंने वालों भी 500 पाउंड पुजे है, बहुत बहुत धन्यवाद। मास्टर टहल चंद जी उन्होंने वालों भी 1000 पाउंड आया है। सरदार जीत सिंह जी कंदोला उन्होंने वालों भी 1000 पाउंड आया है, जिते जखेड़ मेले वास्ते 50,000 के वड्डे योगदान आए हैं उत्थे 1000 पाउंड शमशान घाट के काम चल रहा वो वास्ते भी उचेचे तौर पर पुजा है, धन्यवाद है। सरदार बलवीर सिंह जी मल्ली 1100 पाउंड पुजे है, बहुत बहुत धन्यवाद। सरदार दिलबाग सिंह जी कंदोला दरबारा सिंह उन्होंने वालों भी 1000 पाउंड पुजे है, धन्यवाद। सरदार तेजा सिंह जी 1500 पाउंड शमशान घाट की उसारी वास्ते पुजे है, जिते मां खेड़ कबड्डी इस खेड मेले वास्ते वड्डा योगदान है उत्थे 1500 पाउंड शमशान घाट वास्ते जो उसारी वास्ते भी पुजे है, धन्यवाद। बीबी तारा देवी शर्मा उन्होंने वालों भी 100 पाउंड आया, बहुत बहुत धन्यवाद। सरदार मक्खन सिंह सानव सरदार दर्शन सिंह उन्होंने वालों भी 1000 पाउंड पुजे है। सरदार मलकीत सिंह सानव सरदार टहल सिंह जी उन्होंने वालों भी 1000 पाउंड आया। निका सिंह सानव सरदार सोहन सिंह उन्होंने वालों भी 500 पाउंड पुजे है। सरदार टहल सिंह सानव सरदार बाबा सिंह उन्होंने वालों भी 1000 पाउंड पुजे है। सरदार निरंजन सिंह पट्टी उन्होंने वालों भी 1000 पाउंड आया। सरदार सुखदीप सिंह दीपा सानव सरदार बखतावर सिंह उन्होंने वालों भी 1000 पाउंड आया। सरदार बहादुर सिंह सानव सरदार दयाल सिंह उन्होंने वालों भी 1000 पाउंड पुजे है। सरदार ओंकार सिंह पड़ाल सानव भुपिंदर सिंह पिंदा उन्होंने वालों भी 1000 पाउंड पुजे है। सरदार जरनैल सिंह सानव साधु सिंह उन्होंने वालों भी 1000 पाउंड पुजे है। सरदार जीत सिंह कामरेड उन्होंने वालों भी वड्डी माया आई है, इस 1 लाख रुपया आया उन्होंने भी बहुत बहुत धन्यवाद है। गुरनाम सिंह 1 लाख रुपया, सरदार मोहन सिंह 2 लाख रुपया पुजे है, बहुत बहुत धन्यवाद है इन्होंने सारे वीर का। उत्थे मीडिया की दुनिया तो जिन्हें भी वीर पुजे है आप उन्होंने भी धन्यवाद कर दीए, जिन्होंने कल इस कबड्डी कप की पूरी जो डिटेल है अपनिया अनमोल चाहल जी पुजे है पंजाबी जागरण तो, बहुत बहुत धन्यवाद है सारे वीर का। हाँ जी मैं तेरे कवि जी बहुत बहुत धन्यवाद है। रविंदर महीम जी दानी सज्जणा का धन्यवाद कर रहे हैं। सो जिन्हें भी दानी सज्जण अज पुजे है पतवंते सज्जण पुजे है सारे का बहुत बहुत धन्यवाद है। तो इधर खेड मैदान के बहुत ही शानदार चलता हुआ मुकाबला लाओ जगे ने अगली पाई हुई कबड्डी, जिवें पहला गल की सिख सरदार गभरू कनेडा के खेड चुका ब्रह्मटन पंजाबी स्पोर्ट्स क्लब के लिए बहुत तगड़िया कबड्डिया पाइया, तो इधर लाओ अगे वधिया हुआ कबड्डी पाउण दे लई। साबी नाम है खानपुर टड्डे पिंड है गभरू का, उधर डॉक्टर यादविंदर जी बछवाल तो बिंदा ढेसी जी पुजे है, कहते वे वेखते हैं कि आ नंबर जरा रंधावा मसंदा वाला जग्गा अपने खाते में जोड़ता हुआ अपनी टीम DAV कॉलेज जलंधर के वास्ते 1 नंबर का वादा कर दिता है। चल बई दुला सिया पा कबड्डी, यह है बगे बड़ी धरती का दुला, लाओ खेड मैदान के वधिया हुआ कबड्डी पाउण दे लई। 4 खिडारी एक पासे सोखा है पतड़े कलां दा नाल कहिंदे वे कंतू ते नाल रिंकू, ये 3 कबड्डी खिडारी इको पिंड दे, हुण देखांगे किहड़ा नौजवान दो हथ करदा। ते लाओ सामने अगे वधिया होया नौजवान रिंकू दे नाल हल्का जिहा टच कीता ते हंधिया वल्लों कूच करदा होया नौजवान रुपिंदर जलाल। जे मेरा वीर सुन रहा मैनूं बेनती आया कि प्रबंधकां नाल संपर्क करे रुपिंदर जलाल। हां जी जी चल बई गभरूआ पा कबड्डी, लाओ खेड मैदान दे विच पतला पदांगे नौजवान अगली कबड्डी पाउण दे लई वधिया होया। 4 खिडारियों के हुण किहड़ा डकेगा, यह है मेरे भीरियो वाहेगुरु वाह गुट नूं फड़िया होया कैंची लगी हुई है हंदे दूर है अजे भी संघर्ष जारी है, किहड़ा नौजवान सफलता के किनारे किहड़ा आनंद माणूगा सफलता का यह तो समा दसूगा। एन कहिंदे भई इस वेले कई कदमा मुकाबला करता हुआ गभरू ते पॉइंट फिर एन आई कबड्डी क्लब नकोदर के हिस्से जुड़ता हुआ है इस वेले खेड मैदान के
अगली कबड्डी पाउंडले मखन मक्खी वधिया हुआ चार जाफिया ते बोलिया हुआ धाबा मुंडे का केड़ा नौजवान जफा लावेगा लाओ मंडी दे कंडे वांगू ए कांतू मेरे भी पत्र कलाम वाला पर 30 रुपए दे नाल वाह सुनिया स्वाद कर दिता है ते आ वेखो सामने बेहतरीन अंक एनरे कबड्डी क्लब ने कोदर दे ली एदे नाल ही हाफ समा हो चुका है। हेलो लाए भी देखे पॉइंटा वाली कापी इधर ये जो मैच इस वेले खेड मैदान दे विच खेडिया जा रहा हाफ समा हो चुके है। डीएवी क्लब जलंधर दे 11.5 पॉइंट है ते एनआरआई कबड्डी क्लब नकोदर दे है जी 19 पॉइंट है हाफ समय दे पॉइंट है। डीएवी जलंधर 11 पॉइंट है ते एनआरआई क्लब नकोदर दे 19 पॉइंट विच नाल ही मैं बेनती करदा भाई स्प्रे जिहड़ी है ओ खेड मैदान दे विच पहुंचदी कर दित्ती जावेगा तां बहुत-बहुत धन्नवाद होवेगा स्प्रे जेकर इत्थे होवे तां खेड मैदान दे विच पहुंचदी कर दिओ। लो जी साइडां हुण चेंज हो गईआं ते नाल ही मैं बेनती करदा भई स्प्रे जिहड़ी है ओह बिना देरी कीतिआं खेड मैदान दे विच पहुंचदी कर दित्ती जावे बहुत बहुत धन्नवाद होवेगा सारी प्रबंधक कमेटी सो साइडां जिहड़ीआं हुण चेंज हो गईआं अज कहिंदे भई बग्गे बणदे दुल्ले दा इस मैच तो बाद 2 लाख रुपये दे नाल बलवीर सिंह जी संधो न्यूजीलैंड वल्लों सन्मान किया जाएगा 2 लाख रुपए दे नाल बग्गे बणदे दुल्ले दा मान सन्मान किया जाएगा बलवीर सिंह जी संधो वल्लों आपां धन्नवाद करते हैं। खेड प्रमोटर जिन्हें भी पुजे हुए माया दे गफे जिहड़े इन्हां खिडारियों के लिए भेजते हैं सो बहुत बहुत धन्नवाद बलवीर सिंह जी संधो न्यूजीलैंड वाले कहिंदे वे बग्गियां वाले दुल्ले दा 2 लाख दे नाल सन्मान करनगे बहुत बहुत धन्नवाद। ते अगले मैच दीआं दोनों टीमां बिना देरी कीतिआं खेड मैदान दे लागे आ जाण बाबा महेंद्र सिंह कबड्डी क्लब लित्तरा अते दूजे पासे टीम जिहड़ी खेड मैदान दे विच मालवा कबड्डी क्लब समराले दी लाओ इधर पाई हुई कबड्डी इस वेले खेड मैदान दे विच आओ भरी हुई बगले नौजवान ने बाहरले दर दे कोई चलदा हुआ मुकाबला इस वेले ते देखो सामने ऐन गुत्थम गुत्था हो पए है दर्शकों के अंदाजे लगे हुए भी आ नंबर जिहड़ा खेड मैदान दे विच डीएवी कॉलेज जलंधर के खाते जुड़ता हुआ हाफ समय तो बाद पहला नंबर ये डीएवी कॉलेज जलंधर के लिए चल बई नौजवाना पा कबड्डी यह है भेजा मेरे भी पत्तल कला की धरती का एन कहते वे बेलड़िया वर्गे पट है मुंडे दे चक्की दे पुणा वर्गी चौड़ी छाती लाओ भेजा पत्तल कला का अगली पाँदा हुआ कबड्डी एक पासे ढंडो वाली अमना हुण किहोजी कमाल करके दिखावेगा ते लाओ शुरली ने जो कोशिश की कदी सजे आ पाया लक नूं लपेटा ए उखड़े पैर ताड़ियां अपने आप वज्जियां दर्शक वीरां दियां कि गोल जे अदारा तो हंधे विच इस दे चढ़ जांदा चावे जद खिडारी विच दिसदे एन लक नूं पा के लपेटा एक नंबर का वादा कर दिता है एन वी कबड्डी क्लब नकोदर दे वास्ते बहुत बहुत धन्यवाद सारे दर्शक वीर का लाओ है इस वेले कलजीते की कबड्डी है कहते हुए सट लगन तो बाद अज पहला मैच खेडता यह नौजवान भाई दर्शक वीरियो एक बार जोरदार ताड़िया मार दियो कलजीते के लिए कि पहला की तरह सेहतयाब हो गए।